गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरा कीबोर्ड ये कि बहुत ही ज्यादा गंदा हो चुका है। अब मुझे जो इसको साफ करना है तो मुझे पहले इसके सारे कीज निकालनी पड़ी। आपको दिखा दो ऐसे जो इसकी कीज निकलती है, सारे कीज मेरे को निकालनी पड़ेंगी, जो कि बहुत ज्यादा डिफिकल्ट काम है। अभी मैं इसको निकालता हूँ और फिर साफ सफाई करता हूँ। गाइस फाइनली जो अपना कीबोर्ड जो क्लीन हो चुका है। अगर आपको शॉर्ट पसंद है प्लीज लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना।